أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يعن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله معزز حاضرين ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حدید کی ایک آیت کریمہ کا ایک ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اس ٹکڑے میں اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے ہمارا اور آپ کا خالق مالک اور رازق کہہ رہا ہے أَلَمْ يَعْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ کہ ابھی ان لوگوں کے اوپر ایمان والوں کے اوپر مومنین کے اوپر وہ گھڑی نہیں آئی ہے وہ وقت نہیں آیا ہے کہ ان کے دل اللہ کی خشیت سے بھر جائیں ان کے دلوں میں اللہ کی خشیت پیدا ہو جائے اللہ کا خوف پیدا ہو جائے یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی بعض صحابہ کرام بہت گھبرا گئے پریشان ہو گئے کہنے لگے ارے ہم کو 4 سال ہو گئے اسلام قبول کیے ہوئے 5 سال ہو گئے ایمان لائے ہوئے ہم نے نبی کے ساتھ نمازیں پڑھی ہیں ہم نے نبی کی اتباع کی ہے رات میں تہجد ادا کیا ہے رو رو کر کے اللہ کے حضور دعائیں اور التجائیں کی ہیں مگر اللہ رب العالمین ہم سے چاہتا کیا ہے اللہ ہمیں کیا دیکھنا چاہتا ہے اس کا معیار کیا ہے اللہ کا مطالبہ کیا ہے اللہ ہم سے کیسا امتحان لینا چاہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اِنَّ اللَّهَ لَا يَنْظُرُ إِلَىٰ صُوَرِكُمْ وَلَا إِلَىٰ أَجْسَامِكُمْ وَلَا إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ وَلَٰكِنْ يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ کہ لوگوں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری شکلیں نہیں دیکھتا تمہارا فوٹو نہیں دیکھتا تم کتنے خوبصورت ہو تم کتنے حسین ہو تمہارے چہرے کے خطوط کیسے ہیں یہ سب اللہ رب العالمین نہیں دیکھتا ہے کوئی کالا ہے کوئی گورا ہے کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے ان تمام چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی حاجت نہیں ہے امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی شمائل کے اندر ظاہر ایک صحابی ہیں ان کا واقعہ نقل کیا ہے یہ مدینہ کے اطراف اور جوانب میں کنارے کنارے رہتے تھے
जिनकी शक्ल जरा अच्छी नहीं थी, स्याह रंगत इनकी थी, बदसूरत थे, तमीम के अल्फाज थे, बदसूरत थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे बड़ी मोहब्बत थी, आप काहे बगाहे इनकी जियारत के लिए उनसे मिलने जाया करते थे। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तवाज़ो, आपका आला अखलाक और आपका आला किरदार था कि ऐसे लोगों से आप मिलने जाया करते थे। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फरमाया, इन्ना ज़ाहिरन बादियतुना व नहनु हाज़िरतुहु, कि जाहिर ये हमारे लिए देहाती है और हम उसके लिए शहरी हैं। क्या मतलब है जाहिर हमारे लिए? सहाबी है, नाम सुना है, सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु है, हजरत जाहिर कह रहे हैं कि ये हमारे लिए देहाती है और हम इनके लिए शहरी हैं। क्या मतलब है? मतलब ये है कि जाहिर बसा औकात देहातों की जो सौगात होती है, देहातों की जो चीजें होती हैं, वो हमको भेजते हैं, हमारे पास लाते हैं और हम शहर की चीजें इनको भेजते हैं। ये तोहफों का तबादला, ये हदीये का तबादला उसी मोहब्बत की दलील है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आज काम तोहफे तहफ का रिवाज और मिजाज खत्म हो गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहाबू तहाबू, लोगो तोहफे तहफ दिया करो, लिया करो, इससे मोहब्बत पैदा होती है और जब मोहब्बत पैदा हो जाएगी तो तुम मोमिन बन जाओगे। लेकिन आज समाज में देखो, एक भाई दूसरे भाई को, एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी को, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को हतिए तोहफे तहाइफ देने का मिजाज बिल्कुल खत्म हो चुका है। रसूलुल्लाह उनके बारे में कह रहे हैं, इन्ना ज़ाहिरन बादियतुना व नहनु हाज़िरतुहु, कि हम शहर की चीजें जाहिर को भेजते हैं और देहात की जो सौगात है, अच्छी और ओरिजिनल चीज देहातों में मिलती है। आप शहरों में असली दूध भी खरीदना चाहो नहीं मिलेगा, टोटल केमिकल, असली घी, असली मक्खन और असली ऑयल तेल वगैरह सब डुप्लीकेट और केमिकल वाले मिलेंगे आपको, ओरिजिनल चीज नहीं मिलने वाली है। ये सब देहातों की सौगात होती है, देहातों में मिलने वाला है। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिलने के लिए गए, देखा कि हजरत जाहिर ये सौदा बेचने में मसरूफ गए, पीछे से गए और अपने हिसार में उनको ले लिया, दबोच लिया जाकर के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको। हजरत जाहिर को यह बात बहुत नागवार गुजरी कि अरे मैं सौदा बेच रहा हूं, मुझे आदमी को संजीदगी चाहिए, पैसा लेने में, सामान देने में संजीदगी चाहिए, ये कौन आदमी आकर के मुझे दबोच लिया है। मगर जब उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ को देखा, आपके लम्स को देखा, वो लम्स जो रेशम से ज्यादा नरम, खुशबूदार और खूबसूरत, तो हजरत जाहिर के दिल की चाहत यह हो गई कि काश ये वक्त यही रुक जाए, ये जमाने की गर्दिश यही थम जाए और ये हिसार यूं ही कायम रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ऐसे ही अपने हिसार में दिए रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हल्का सा मजाक किया, कहा मैं यदि मिन हाज़ल अब्द, लोगों इस गुलाम को मुझसे कौन खरीदेगा? ये गुलाम हजरत जाहिर, इसको मैं बेच रहा हूं, कौन मुझसे खरीदेगा? हजरत जाहिर ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इदन तजिदुनी कासिदन, मेरा सौदा बड़ा ही सस्ता है, मैं बहुत सस्ता आदमी हूं, मेरी कोई वैल्यू कोई औकात नहीं है, मैं बदशकल हूं, बदसूरत हूं, काला हूं, कलोटा हूं, कौन मुझको खरीदेगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये जाहिर वलाकिन्नक इंदल्लाहि लस्त बिकासिद, तुम अल्लाह के यहां सस्ते नहीं हो, और दूसरी रिवायत के अल्फाज वलाकिन्नक इंदल्लाहि समीउन, तुम अल्लाह के नजदीक बड़े कीमती, बड़े महंगे हो। ये दुनिया का मेयार है कि शक्ल कैसी है, अक्ल कैसी है, चेहरे के खतूत कैसे हैं, हुस्नो जमाल कैसा है, मालो दौलत कितनी है, ये दुनिया के लोगों का मेयार है। इन्नल्लाह ला यंदुरु इला सुवरिकुम, अल्लाह तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता, तुम्हारा फोटो नहीं देखता, तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता, तुम्हारे मालों को नहीं देखता, वलाकिन यंदुरु इला कुलूबिकुम, तुम्हारे दिलों को देखता है। ये दिल मेयार है अल्लाह रब्बुल आलमीन के चेक करने का, तुम्हारे दिलों में क्या चल रहा है, कितनी मोहब्बत है, कितना खौफ है, कितना तवक्कुल है, कितना खशियत है, कितना इखलास है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन चेक करना चाह रहा है मोमिनों से। आदमी का जो मुजाहिदा है,
बंदे के जो अमल है, बंदे की जो मेहनत और कोशिश है, इसका इवज सिर्फ जन्नत है। वो जन्नत कि जिससे बेहतर, जिससे कीमती कोई चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा नहीं की है, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अअदतु फीहा लिइबादी अस्सालिहीन मा ला अयुन रात वला उदुन समअत वला खतर अला قلب बशर। मेरे बंदो, मैंने तुम्हारे लिए जन्नत में ऐसी चीजें तैयार कर रखी हैं जिन चीजों के बारे में किसी आंख ने देखा नहीं है, किसी कान ने सुना नहीं है, और ना ही किसी आदमी के दिल में उसका तसव्वुर हुआ था, किसी दिल में खटक महसूस नहीं है उन चीजों के बारे में। और इसका अंदाजा आप ऐसे कर लगा सकते हैं कि जन्नत की हूर के सर का दुपट्टा, एक दुपट्टा ओढ़नी, दुनिया और दुनिया के अंदर जो कुछ है उससे ज्यादा कीमती है। जन्नत की हूर का सर का दुपट्टा, ये दुनिया और दुनिया के अंदर जितने खजाने हैं, जितनी दौलतें हैं, उन तमाम चीजों से जन्नत की हूर का एक दुपट्टा कीमती है। अब बताइए उस हूर का क्या हाल होगा, जन्नत की दीगर नेमतों का क्या हाल होगा। लेकिन उसको पाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इम्तिहान भी उतना टाइट और उतना सख्त और उतना कड़ा कर दिया है। उलाइकल्लज़ीन अम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा, अल्लाह ने उनके दिलों का इम्तिहान ले रखा है, उनके दिल, सहाबे किराम के बारे में बात की जा रही है, अल्लाह ने सहाबे किराम के दिलों का इम्तिहान लिया है, उनके दिल अल्लाह की खशियत से, अल्लाह के तकवे से मामूर और भरे हुए थे, लबरेज थे। आज ईमानदारी के साथ अपने दिलों पर हाथ रख करके बताओ, हमारे दिलों में क्या भरा हुआ है? बुख है, कीना है, नफरत है, हसद है, जलन है, भाई से दुश्मनी है, पड़ोसी से दुश्मनी है, दुनिया की सारी गंदगियां, मानो दौलत की हिर्स है, दुनिया की लालच है, ये हमारे दिल आज इन तमाम चीजों से भरे हुए हैं। कहां है खशियत, कहां है तकवा, कहां है इखलास? रमजान आया था किस लिए? लअल्लकुम तत्तकून, मुत्तकी बनाने के लिए, दिल को खशियत से, तकवा से भरने के लिए रमजान आया था। रमजान चला गया, शव्वाल के रोजे आपने रखे, छह रोजे, ज़िलहिज्जा का महीना आया, इब्तदाई 10 दिन जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक इंतहाई अजीम शान दिन थे, उसमें आपने कुर्बानियां की, उसमें आपने रोजे रखे, उसमें बहुत सारे लोगों ने हज किया, बहुत सारी इबादत उसमें की आपने, कहां गया तकवा आपका? कहां गया हमारा तकवा? कहां गया हमारा इखलास? कहां गई हमारी इखलासुलिल्लाहियत? मुहर्रम का भी आपने रोजा रखा, कहां गया? उलाइकल्लज़ीन अम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा, अल्लाह ने सहाबे किराम के दिलों का इम्तिहान ले रखा, उनके दिल इसमें कामयाब हो गए, उनके दिल खशियत से भरपूर थे। और यही वजह है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुल अत्तकिया अल खफिया, कि अल्लाह ऐसे लोगों से मोहब्बत करता है जिनके दिलों के अंदर दो चीजें पाई जाती, जिन लोगों के अंदर दो चीजें पाई जाए, दो औसाफ मौजूद हो, अल्लाह उन लोगों से मोहब्बत करता है। वो दो चीजें क्या है? अत्तकी, तकवा होना चाहिए दिलों के अंदर, अल्लाह की खशियत दिलों के अंदर होनी चाहिए, अल खफी, और गुमनामी पसंद करता हुआ, शोहरत नहीं चाहिए, नाम नहीं चाहिए, गुमनामी की जिंदगी जीना चाहता हो। और मेरे ख्याल से आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर जमात अहले हदीस की जितनी छोटी बड़ी जितनी भी जमीयत है, चाहे दिल्ली की जमीयत हो, तमाम दीगर स्टेट की जमीयत हो, शायद इसी गुमनामी में जी रही है, इसी गुमनामी की जिंदगी जी रही है सारी जमीयत, छोटी जमीयत, बड़ी जमीयत, तमाम जमीयतों का सिर्फ दो तीन काम ही रह गया, इसके अलावा कोई काम नहीं। एक काम ये करते हैं, जब चांद निकलता है, पहली तारीख होती है, तो चांद की अरबी महीने की पहली तारीख का ऐलान करते हैं, कल फला दिन फला रोज, अरबी फला महीने की फला तारीख है, ये ऐलान करते हैं, एक काम उनका ये। दूसरा काम, मदारिस और मसाजिद के सुफरा हजरात को तस्दीकनामा दे देते हैं, लो जाकर के चंदा करो, ये दूसरा काम, मसाजिद और मदारिस के सुफरा और सफीर लोगों को तौसिया दे देते, तस्दीकनामा, लो जाकर के चंदा करो, ये दूसरा काम है। और तीसरा काम क्या है?
नमाज ईदैन का ऐलान कर देते हैं, फला जगह फला वक्त में इतने बजे नमाज ईद का अहतमाम होगा, सलात ईदैन अदा की जाएगी। इन तीन कामों के अलावा कोई और चौथा काम नजर नहीं आता है, अगर आपको नजर आता हो तो बता दो हमको, हमको दिखाई नहीं देता इन तीन कामों के अलावा। मुसलमानों की परेशान हारी नहीं दिखाई देती, मुस्लिम समाज के अलमीय टाइम पर कोई खिदमत और कोई सोशल वर्किंग समझ में नहीं आता है, कोई दिखाई नहीं देता। कैसे कैसे हालात हिंदुस्तान में इन चार पांच सालों के अंदर बीते मुसलमानों के ऊपर, किसी को कोई फिक्र नहीं है। बाबरी मस्जिद छीन ली गई, जमीयत के जिम्मेदारों ने एक लफ्ज तक नहीं बोला है, आर्टिकल 370 हटा लिया गया, कितने तबाहियां कश्मीर के अंदर हुई है, रिपोर्ट मालूम है आपको, 10,000 से ज्यादा लड़कियां गायब हो चुकी हैं सिर्फ कश्मीर के अंदर से, कुछ पता नहीं आज तक उनका कोई सुराग नहीं मिला है, किसी ने एक जुमला तक नहीं बोला, सब मुंह में कहीं जमा करके बैठे। ये जमीयत का हाल है। अभी मेवात हरियाणा के अंदर मुसलमानों के ऊपर कितने मसाले उठाए गए, मस्जिद के इमाम को कत्ल कर दिया गया बेरहमी से, जमीयत और जमात के तमाम जिम्मेदार ने जुमला तक नहीं बोला है। कानूनी लड़ाई लड़ना तो बहुत दूर की बात है, ये गुमनामी की जिंदगी जी रहे हैं। अल्लाह से अल्लाह सवाल करेगा कयामत के दिन, ये किसको गुमनामी नहीं कहते हैं, इसको दुनिया की चाहत, दुनिया की लालच, मालो दौलत की हिर्स और कुर्सी की लालच कहते हैं इसको। यह हाल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकीम फैजी रहमहुल्लाह एक बहुत बड़े आलिम थे, इंतकाल करके अभी 2-3 साल पहले, मरकजी जमीयत के नायब नाजिम थे, इस्तीफा उन्होंने दे दिया। अगर ऐसे काम करना है तो हम नहीं रहेंगे, हम जा रहे हैं छोड़ करके। ये मर्दे मोमिन इसको कहते हैं, मर्दे मुजाहिद इसको कहते हैं, ये है काम करने का जज्बा। सारी जमीयत नहीं, मुंबई की सूबाई जमीयत अहले हदीस देख लीजिए काम कर रही है माशाल्लाह, कश्मीर की जमीयत काम कर रही है, लेकिन अक्सरियत जमीयत अंधी बहरी गूंगी बनकर के बैठी हुई है, कोई काम नहीं है तीन चार कामों के अलावा। ये मुसलमानों का हाल है, मुसलमानों के ऊपर और कोई काम नहीं, हॉस्पिटल्स नहीं है, यूनिवर्सिटी नहीं है, कॉलेजेस नहीं है, मुसलमानों के नौजवान लोग जजेस सुप्रीम कोर्ट में नहीं है, हाई कोर्ट में नहीं है, लोअर कोर्ट में नहीं है, आईपीएस आईएएस नहीं है, ये सब जिम्मेदारियां किसकी है, जो जिम्मेदार है उनकी जिम्मेदारियां हैं। हर आदमी तो मालदार नहीं है, हर आदमी के पास पैसे नहीं है, मुस्लिम समाज के बच्चे यतीमों बेवाओं की किफालत कौन करेगा। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन खफी, ये दर्द जो दिल में छलकता है वो हसरत और तासुब जो अल्लाह ने दिल के अंदर पैदा किया है वो कभी कभी अल्फाज की शक्ल में जबान से बाहर आ जाता है, बस उसी दर्द का इजहार है, इसके अलावा कोई बात नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ऐसे बंदे से मोहब्बत करता है जिसके अंदर दो चीजें पाई जाए, तक्वा, खशियत, गुमनामी की जिंदगी जी रहा हो, शोहरत नहीं चाहिए, नाम नहीं चाहिए, मुझे अल्लाह की लिस्ट में नाम चाहिए मुझे। इमाम मोहम्मद इब्ने मुनकदर रहमहुल्लाह उलमाए ताबीन में से बहुत बड़े आलिम, सही बुखारी के रावी हैं, सही बुखारी अगर आपने पढ़ी है तो उसके रावी हैं ये इमाम मोहम्मद इब्ने मुनकदर। इनके तक्वा और इनकी खशियत का आलम यह था, जब ये हदीस बयान करते आला आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के खौफ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में आपको से आंसू बहते चलते थे। आप हदीस सुनते हो, रसूलुल्लाह का नाम आता है, आंखों से आंसू जारी होता है, कहां है तकवा आपका? यह है मोहम्मद इब्ने मुनकदर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आंखों से रसूल का नाम सुनकर के आंसू निकल रहे, ये तकवे का आलम है, खशियत का आलम है। और जब अल्लाह के खौफ से आंसू निकलते तो उन आंसुओं को अपने दोनों हाथों से अपने पूरे चेहरे पर मल लेते थे और कहते कि अल्लाह ये आंसू जहां जहां तक पहुंचेंगे तूने जहन्नम की आग को हराम कर रखा है, उस चेहरे को, उस जगह को, अल्लाह तू मेरे चेहरे को जहन्नम की आग से बचा लेना। यह है तकवा, यह है खशियत, यह है खौफ। आज है जो लोग हमारे दिनों के अंदर ये कहते हैं कि एक रात में मस्जिद के अंदर गया, ये इमाम इब्ने मोहम्मद मोहम्मद इब्ने मुनकदर, मैं मस्जिद के अंदर गया, अंधेरा था, रात तारीख थी, उस जमाने में लाइट वगैरह का इंतजाम नहीं था,
मैं गया और इबादत में मशगूल हो गया, मेरे बाद एक और आदमी मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ और आकर के उसने दुआ करनी शुरू कर दी, अय अल्लाह मदीने वालों को पानी की जरूरत है, बारिश की जरूरत है, तेरा हुक्म नहीं हो रहा है, बारिश नहीं हो रही है। अय अल्लाह आज जो हाकिम वक्त है, जो वक्त का गवर्नर है, इसने तमाम महले मदीना को बुला करके नमाज इस्तिस्का अदा की है, उसके बावजूद तेरा हुक्म नहीं हो रहा, बारिश नहीं हो रही है। अय अल्लाह ये फकीर, ये हकीर, ये नाचीज, ये बंदा तुझसे सवाल कर रहा है, अय अल्लाह को बारिश बरसा दे, दुआ कर रहे हैं। अभी दुआ ही कर रहे थे कि बादल गरजना शुरू कर दिए, बिजलियां चमकने लगी और खूब मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। जब बारिश होने लगी, इन्होंने देखा कि बारिश हो रही है, जारों किदार रोने लगे, अय अल्लाह मैं क्या हूं, मैं कौन हूं, मेरी हैसियत क्या है, तूने मेरे दुआ की लाज रखी है, रो रहे। रोते रोते नफिल पढ़ रहे हैं, रो रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, रो रहे हैं। रोते रोते फज्र की अजान हो गई, जैसे ही अजान की आवाज सुनाई दी, फौरन मस्जिद से निकल कर बाहर चले गए। ये मोहम्मद इब्ने मुनकदर कहते हैं, मैं बहुत ताज्जुब में पड़ गया, अफसोस, अरे अब नमाज का वक्त हो रहा है, जमात खड़ी होने वाली है, मस्जिद से निकल करके बाहर। अजान की आवाज सुन करके इलाके और समाज के लोग मस्जिद के अंदर दाखिल हुए, तो उनके साथ दोबारा मस्जिद के अंदर दाखिल हो गए, दोबारा आ गए उनके बीच में, तासुर ये दिया कि मैं भी तुम्हीं लोगों के साथ मस्जिद में दाखिल हो रहा हूं, रात की तमाम इबादत का, रात की तमाम नवाफिल का, रात के रोने का किसी को खबर ना हो, किसी को इल्म ना हो, यह तासुर, यह है गुमनामी, यह है खशियत। आज हम 10 रुपए की चीज किसी को देते हैं, लोग फोटो लेते हैं, यह है गुमनामी। किसी को कंबल, किसी को शाल, किसी को 10 किलो का आटा और अचार देते हैं तो लोग फोटो और अखबारों के अंदर उसका नाम आता है, यह है खशियत, यह है गुमनामी। कहते हैं कि मैंने अपने दिल के अंदर यह ठान ली कि इस शख्स से अल्लाह के लिए मोहब्बत करनी है, अल्लाह के लिए इस शख्स से दोस्ती करनी है। जब सब लोग नमाज पढ़ करके निकलने लगे तो मैं भी उनके पीछे पीछे चलने लगा। आगे जाकर के उन्होंने एक कुटिया के अंदर, एक झोपड़ी के अंदर वो दाखिल हो गए, वो उसी कुटिया का मकीन था, उसी में रहता था वो आदमी। मैंने दरवाजे को लॉक किया, दरवाजा खटखटाया, इजाजत चाहिए, अंदर गया। अंदर घुसने के बाद मैंने देखा कि उसकी झोपड़ी के अंदर जूते, चप्पल, चमड़े, सिलाई और सुई धागा, ये तमाम साधो सामान लटके हुए हैं। वो पेजे का मुस्लिहुल हसिया मूछी था, वो क्या था, मूछी। मोची के कारोबार करने वालों को आप कितनी बुरी निगाह से देखते हैं, कितना हकीर समझते हैं। इन्नल्लाह ला यंदुरु इला सुवारिकुम, अल्लाह तुम्हारी शक्ल नहीं देखता है, तुम क्या हो, तुम काम कौन सा करते हो, ये नहीं देखता है, तुम्हारे दिलों को देखता है, तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है। मोची था वो आदमी और उसकी एक दुआ से अल्लाह ने बारिश नाजिल कर दी, पूरे अहले मदीना दुआ कर रहे हैं, दुआ कबूल नहीं हो रही है। कहते हैं उसने पूछा कि तुम यहां क्यों आए हो, जूते सिलवाने हैं, चप्पल सिलवाने हैं। कहा नहीं, मैं तुमसे अल्लाह के लिए मोहब्बत करता हूं और अल्लाह ही के लिए दोस्ती करने आया हूं तुमसे। वो कहते हैं तुमने मुझे क्यों चुना, मेरा इंतखाब क्यों किया। उन्होंने रात की पूरी इबादत और रात का पूरा माजरा उनके सामने पेश कर दिया। अभी घबरा गए, उनके चेहरे पर नागवारी के आसार जाहिर हुए, मुलाकात खत्म हो गई। आए रात, दूसरी रात को पूरी रात उनका इंतजार किया कि मेरा दोस्त अभी आएगा, अभी आएगा। रात खत्म हो गई, फजर की अजान हो गई, उनका दोस्त नहीं पहुंचा मस्जिद में। उनकी बेकरारी बढ़ती गई कि मेरा दोस्त कहां है, किस हाल में है, कहीं कोई परेशानी तो लाहित नहीं हो गई। नमाज फजर के बाद उसके घर गए, वहां जाने के बाद देखा कि ना उनकी वो कुटिया मौजूद है, झोपड़ी मौजूद है, साधो सामान कुछ नहीं मौजूद है, सब खत्म। उनके घर के सामने एक बूढ़ी औरत अपने घर के चौखट पर बैठी हुई थी, उसने गुस्से की हालत में मुझको बुलाया, इधर आओ। मैं गया, वो कहने लगी कल तुमने उससे क्या बात की, कौन सी ऐसी बात उसको कह दी कि तुम्हारे जाने के फौरन बाद उसने अपनी पूरा कुटिया को उखाड़ा,
कोरिया बिस्तरा बांधा और यहां से रफू चक्कर हो गया। तुमने क्या कहा था उससे? हकीकत उसका मामला खुल गया था, उसकी इबादत खुल गई थी कि आज एक आदमी मेरी इबादत के बारे में जान गया है, कल दूसरा जानेगा, कल तीसरा जानेगा, पूरे समाज में मेरा चर्चा हो जाएगा। और मुझे चर्चा नहीं चाहिए, मुझे शोहरत नहीं चाहिए, मुझे अल्लाह की लिस्ट में, फरिश्तों के रजिस्टर में मुझे अपना नाम चाहिए। यह है तकवा, यह है खशियत, यह है गुमनामी आज है हमारे अंदर। उलाइक अल्लज़ीन इम्तहनल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ने उनके दिलों का इम्तिहान लिया, और यही वजह अल्लाह ने फरमाया قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها, कामयाब हो गया वो शख्स जिसने इसे, इस दिल को पाक साफ कर लिया। आज हमारे दिल पाक साफ है? भाई के ताल्लुक से, पड़ोसी के ताल्लुक से, रिश्तेदारों के ताल्लुक से पाक साफ है हमारे दिल? दुनिया की सारी गलतें बहन के ताल्लुक से, दामाद के ताल्लुक से, बहनोई के ताल्लुक से, ससुर के ताल्लुक से, बहनोई के ताल्लुक, हर आदमी एक मुसलमान के ताल्लुक से हमारे दिल में न जाने कितनी बुराइयां पैदा। قد افلح من زكاها, कामयाब हो गया सब जिसने इसे पाक के, इस दिल को पाक साफ कर लिया। जिस्म तो पाक है, कपड़े तो पाक है, मगर दिल पाक नहीं है मुसलमानों के। यही फैक्ट है, आज सारी बुराइयों, सारी परेशानियों की जड़ यही है, दिल हमारे पाक नहीं है। सारी मुसीबतों की जड़ यही है, हमारे दिल पाक साफ नहीं है। अला وإن في الجسد مزغة, सुनो खबरदार, तुम्हारे जिस्म के अंदर एक लोथड़ा है। اذا صلحت صلح الجسد كله, अगर ये सही सालिम रहेगा तो पूरा जिस्म सही सालिम रहेगा। وإذا فسدت فسد الجسد كله, अगर ये बिगड़ गया तो पूरा जिस्म बिगड़ जाएगा। الا من اتى الله بقلب سليم, قیامت کے دن میدان حشر میں فیصلہ جنت اور جہنم کا اسی دل کے اوپر ہوگا। इल्ला मन अतल्लाह बिकल्ब सलीम, कल्बे सलीम जो लेकर के आएगा, सही सालिम दिल जो लेकर के आएगा। मुसलमानों, ईमानदारी के साथ अपने दिलों का जायजा लो, परखो अपने ईमान को, जांचो अपने दिलों के जज्बात, उनके अहवाल और उनके अमाल को, और उसके बाद फिर आप फैसला करो कि ईमान कितना है, बुराइयां कितनी आपके दिलों के अंदर, हमारे दिलों के अंदर। अल्लाह ताला ने उन अस्हाब का जो बैते रिजवान में शामिल थे, शरीक थे, उनका तस्करा किया, जानते हैं? لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم فانزل السكينه عليهم, अल्लाह ने जान लिया कि उनके दिलों में क्या है। पहले तो अल्लाह ने क्या कहा, لقد رضي الله, अल्लाह ने उन तमाम लोगों से राजी हो गया जो बैते रिजवान में शामिल थे, जिन्होंने दरख्त के नीचे आपके हाथ पर बैत की। बैते रिजवान का वाकया मालूम है, वक्त नहीं है। अल्लाह उन तमाम मोमिनीन से राजी हो गया है। क्यों राजी हो गया है? فعلم ما في قلوبهم, अल्लाह ने जान लिया कि इनके दिलों में क्या है। इनके दिलों में ईमान की सदाकत है, सच्चा ताल्लुक बिल्लाह है, हकीकी मानों में इखलास मौजूद है। इनके दिल खशियत के आईनेदार है, खुशू है, रिक्कते कल्ब इनके दिल के अंदर पाई जा रही है। عَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ, अल्लाह ने जान लिया इनके दिलों में क्या है। फिर अल्लाह ने नतीजा समरा दिया, فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ, जब अल्लाह ने जान लिया कि इनके दिल सच्चाई के, इखलास के, लिल्लाहियत के, खुशू और खुशू के आईनादार हैं, तो उनके ऊपर सकीनत नाजिल कर दी। सकीनत बहुत अजीम शान नेमत है, जानते किसको बोलते हैं? जब आदमी के ऊपर सकीनत नाजिल हो जाए तो आदमी, जो दुनिया की कोई ताकत आदमी को वरगला नहीं सकती है, दुनिया की कोई ताकत उसे ईमान से फेर नहीं सकती है। فأنزل السكينة عليهم, हरकल जो सल्तनत रूमा का बादशाह हाकिम गवर्नर था, उसके दरबार में अबू सुफियान खड़ा था, अभी मुसलमान नहीं हुए थे, ईमान नहीं लाए थे। हरकल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत सारे सवाल कर रहा है। एक सवाल उसने किया, एक दुश्मन, दोनों नबी के दुश्मन है, सवाल करने वाला भी नबी का दुश्मन और जिससे सवाल किया जा रहा है वो भी नबी का दुश्मन है, दोनों नबी के दुश्मन और सवाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किया जा रहा है। रसूल ने कहा, ये बताओ, हल इरतदा अहदम मिनहुम सुख्तता लदीनिहि, ये बताओ, जो नबी के मानने वाले हैं, नबी के दीन के ऊपर जो अमल करने वाले हैं,
क्या अभी तक कोई ऐसा आदमी तुमको मिला है जो अपने दीन से बरकत्ता हो गया हो, अपने दीन से फिर गया हो, अपने नबी का हुक्म मानने से इनकार कर दिया हो? ये सवाल कर रहा कौन? हिरक्ल, रूम का बादशाह। अबू सुफियान दुश्मन है ये भी नबी का, कह रहे नहीं, ला नहीं, अभी तक किसी ने नबी के दीन को ठुकराया नहीं है, उसका इनकार नहीं किया, मुर्तद नहीं हुआ है। अरे बादशाह है हिरक्ल, हमने उन असहाब को बहुत तकलीफें दी है, बहुत जुल्म किया है, उन पर अत्याचार किया है, उनको मारा है, पीटा है, पत्थरों के सिले और भारी भरकम पत्थर उनके सीनों पर रखे, कांटे भी खाए हैं, उनके लिए गड्ढे खोद करके उसमें ठकेल दिया है, खौलता हुआ पानी डाल दिया उनके ऊपर, उनकी इज्जत और नामूस को तार तार किया है, उनके खानदान को उनके सामने खत्म कर दिया है, मगर इन तमाम जुल्म करने के बावजूद एक शख्स भी अपने दीन से बर्दाश्त नहीं हुआ है, अपने दीन से फिरा नहीं है, मुर्तद नहीं हुआ है, और वो ज़बाने हाल पे यही कह रहे थे, जान दे दी हुई उसी की थी। हक तो ये है कि हक अदा न हुआ, हमने बहुत मारा है उनको, बहुत तकलीफें दी है, मगर कोई अपने नबी को बुरा कहना तो बहुत दूर की बात, बुरा सुनना गवारा नहीं कर सकते, नबी की शान में गुस्ताखी सुनना पसंद नहीं करते, यह है ईमान। फअंजल सकीनत अलैहिम, अल्लाह ने उनके दिलों के ऊपर सकीनत नाजिल कर दी। अब इस्लाम की कोई भी दावत आए फौरन लबैक कहो, इस्लाम का कोई भी मुतालबा हो, इस्लाम का कोई भी तकाजा हो, फौरन अपनी गर्दनें झुका दो, अपनी गर्दनें कटा दो, यह है सकीनत। और जब सकीनत बंदे को मिल जाती है, गर्दनें कटाना तो बहुत दूर की बात है, आज लोग पसीना बहाने के लिए तैयार नहीं है, मानो दौलत खर्च करने के लिए तैयार नहीं है, यह है अलमिया मुसलमानों का। अभी मस्जिद को देना होगा कुछ 10 रुपया, बड़ी मुश्किल से निकलेगा पैसा, जो फितना है, फितने का जरिया है, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, माल तुम्हारे लिए फितना है, इसको जेब से निकालने के लिए इतनी टेंशन, इतनी फिक्र, गर्दन कहां से कटाएंगे, खून कहां से बहाएंगे, पसीना बहाने के लिए तैयार नहीं। फअंजल सकीनत, और जब यह सकीनत नाजिल हो जाती है तो फिर आदमी के एक ही ख्वाहिश रह जाती है, जानते क्या, कि बस जन्नत मिल जाए, मैं जल्दी से अल्लाह से मुलाकात कर लूं। लोग आज मौत से डरते हैं, मौत से डरते हैं, अल्लाह जिनके ऊपर सकीनत नाजिल करते हैं उनकी सिर्फ एक ही ख्वाहिश होती है कि बस मैं जल्दी से अल्लाह से मुलाकात कर लूं। यह मोमिन की शान होती है, यह अहले ईमान की शान होती है। आज मुसलमान मौत से घबरा रहा है, मौत से डर रहा है, कहां है ईमान? दलील दे दो, वक्त ज्यादा हो रहा है, हल्की छोटी सी दलील ले दो। गज़वे बद्र के मौके से एक सहाबी उमैर इब्नुल हमाम रजी अल्लाह तआला, बड़े प्यारे सहाबी, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, मारका जारी है, लड़ाई अपने पूरे शबाब पर है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उनके हाथ में एक थैली थी जिसमें खजूरें भरी हुई थी, कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो जंग हो रही है, अगर मैं इसमें कूद जाऊं और आगे बढ़ता जाऊं, अपने सीने पर जख्म खाता जाऊं, दुश्मन को पीठ न दिखाऊं, तो बताओ अल्लाह के रसूल, क्या अल्लाह मुझे इसका अजर क्या देगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नतुल मर्वा समावाति वल अर्द, ये जो तुम काम करने जा रहे हो इसका बदला सिर्फ जन्नत है, जिसकी चौड़ाई जमीन और आसमान के बराबर है। वो सहाबी अपनी उस थैली से 7 खजूरें चुन चुन करके निकाली और कहने लगे कि पहले इन 7 खजूरों को मैं खा लेता हूं ताकि जिस्म के अंदर ताकत और कुव्वत आ जाए, ताकि दुश्मनों से मुकाबला करने में आसानी हो, फिर मैं मैदान में कूदूं और लड़ूं। फिर वो उन 7 खजूरों को देखते हैं और मैदान जंग को देखते हैं, कहते हैं कि जब तक मैं इन 7 खजूरों को खाऊंगा तब तक बहुत देर हो जाएगी, मेरी दुनिया की जिंदगी बहुत लंबी हो जाएगी। उन 7 खजूरों को फेंका और मैदान में कूद गए और लड़ते गए, मारते गए, मार खाते गए और शहीद हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब देखा कि वो शहीद हो गए तो आपने फरमाया, काना सादिकन, सच्चा आदमी था, तसद्दकहुल्लाह, अल्लाह ने उनकी सदाकत, उनकी सच्चाई का भरम रख लिया। जब ईमान दिलों के अंदर जागुजी होता है तो ऐसे जज्बात पैदा होते हैं, और जब ईमान दिलों से निकल जाता है तो हम जैसे नाकारा इंसानों की भीड़ इस रुए समय पर पाई जाती है, जो सिर्फ नाम के मुसलमान रहते हैं, कान के मुसलमान नहीं रहते। फअंजल सकीनत अलैहिम,
अल्लाह ने उनके दिलों में सकीनत है सकीनत वअताहुम फतहन करीबा, और अल्लाह तबारक व तआला फतह से नमाज दे, इससे मुराद फतह खैबर है। अब्दुल्लाह इब्न उमर का रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है कि मुसलमानों ने सहाबा इकराम ने बड़ी मुश्किल के बाद खैबर के किले को फतह किया था, उससे पहले हमने कभी पेट भर करके खाना नहीं खाया, पेट तो हमने पत्थर बांधे, हतंगी तुर्शी का जमाना था, मुसलमान बिल्कुल गरीब और मुफलिसी और फल्लासी के हालत में जी रहे थे। मगर जैसे ही खैबर का किला फतह हुआ, ये किसके नतीजे में? इसी ईमान के नतीजे में, दिल के इस्लाह के नतीजे में अल्लाह ने जब सकीनत नाजिल कर दी और फतह से फतेह खैबर से नमाज दिया, और उसके बाद फतेह खैबर के बाद मुसलमान माला माल हो गए, अल्लाह ने दुनिया भी बना दी, आखरत भी सवार दी। ये है दिलों के इम्तिहान। अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ मेयार सिर्फ दिल का होता है, वो जन्नत और जहन्नम का हुसूल सिर्फ और सिर्फ दिलों के इम्तिहान। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला हमारे दिलों के अंदर खशियत, तक्वा, खौफ, खुशू, खुशू और दिलों के जितने इबादत दिल की भी होती है, और ये दिल के आमाल हैं, खौफ, महब्बत, रुजू, इनाबत, खशियत, उम्मीद, ये सब दिल की इबादत है। हम सोचते हैं सिर्फ नमाजी इबादत है, रोज़ा इबादत है, ये खौफ भी इबादत है, महब्बत भी इबादत है, तवक्कुल भी इबादत है, उम्मीद भी इबादत है, खशियत भी इबादत, सारी इबादत हैं, इनको गौर करो, ये दिल की इबादत है। अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। अकुल लकुम मा तस्मऊन व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, अस्तगफिरूहु इन्नहू वल गफूरुर रहीम।